फुलचंद जी आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना, क्योंकि मैंने शायरी को सिर्फ आपके लिए बनाया है। चलिए फिर शायरी स्टार्ट करते हैं। फुलचंद जी, सांसों की डोर छूटती जा रही है। फुलचंद जी, कि सांसों की डोर छूटती जा रही है, किस्मत में हमें दर्द देती जा रही है, दर्द देती जा रही है, मौत की तरफ एक कदम हमारे। फुलचंद जी, कि मौत की तरफ एक कदम हमारे, मोहब्बत भी हमसे छूटती जा रही है, मोहब्बत भी हमसे छूटती जा रही है।